सो गाइस कैमरामैन मैं बना हुआ था, लेकिन अभी मैंने हसन को कैमरा दे दिया और अभी हम लोग निकल रहे हैं बीच के लिए। बीच पर रेत पर तो नहीं जाएंगे, लेकिन ऊपर एक वॉल है छोटी सी, वहाँ तक जाएंगे, क्रिकेट खेलेंगे, फुटबॉल खेलेंगे, काफ़ी मज़ा आएगा। आप लोग भी हमारे साथ आएंगे। हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं और 15 मिनट हमारे घर से 15 मिनट दूर है और हम लोग यहाँ पर अभी क्रिकेट स्टार्ट की है। फिर अभी वहाँ भी बैठेंगे, वहाँ पे भी आपको दिखाएंगे कि बीच कैसा है और काफ़ी साफ़ जगह है। और अभी दोपहर हो रही है, तकरीबन 4 बजने वाले हैं और 5 बजे तक ये जगह बेस्ट होती है सिनेमैटिक्स वगैरह के लिए। सो अभी मैं क्रिकेट खेलूँगा, थोड़े आपको यहाँ के सिनेमैटिक्स देते हैं। सो गाइस, अभी जैसा कि कासिम ने आपको एक बताया कि अभी हम लोग जो है पहुंच चुके हैं और यहाँ पे अच्छी जगह है काफ़ी ज़्यादा, और यहाँ पे अभी हम क्रिकेट वगैरह खेल रहे हैं और आगे हो सकता है व्लॉग को कंटिन्यू करें। तो आई होप कि आप लोगों को अच्छी लगी होगी वीडियो काफ़ी ज़्यादा। और अभी जो है थोड़े से सिनेमैटिक्स भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। और अभी तो आपने खैर सिनेमैटिक काफ़ी ज़्यादा देखे होंगे। लोकेशन मैं आप लोगों को थोड़ी सी बता देता हूँ। लोकेशन ये है, अगर कराची वाले जो रहने वाले होंगे उनको पता होगा कि उन्होंने सी व्यू तो देखा होगा, जो कराची में रहता है उसने ऑब्वियसली सी व्यू तो देखा होगा। तो सी व्यू वाली रोड से आप थोड़ा सा और आगे आते आगे आ जाते हैं तो फेज़ 8 वाली साइड पे यहाँ पे आपको एक नज़र आता है। मैं आपको दिखा देता हूँ ज़रा। तो यार फेज़ 8 वाली साइड पर आप लोगों का ये वाली जगह नज़र आप लोगों ने देखी भी होगी और ये बिल्कुल खाली प्लॉट हैं सारे, मुकासिम भाग रहे हैं। और यहाँ पर इसी तरह ये जगह है और सामने DHA है। तो यहाँ पर जो है मतलब हम इधर हमारे में और वो मेन DHA, वहाँ वो सी व्यू आगे डॉल्फिन आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। वहाँ से थोड़ा सा अगर आप लोग 1 किलोमीटर हार्डली 2 किलोमीटर आगे आएंगे तो आप लोगों को ये जगह मिल जाएगी और काफ़ी अच्छी जगह है। मतलब फैमिली से विज़िट करें तो अच्छी जगह, प्लेजेंट है, वीकेंड के लिए आइडियल है। जो है मैं विकेट में खड़ा हुआ हूँ और ये कासिम ने एक मिस की है, बहुत गंदी मिस हुई है। तो देखते हैं अभी आगे भी जाके, मतलब बहुत गंदी मिस हुई है कभी। ये जो बॉलिंग है ये भी कोई जाना पहचाना बंदे ही लग रहा है। एक और मिस हुई। ये बॉलिंग भी जो है हमारा भाई अहमद करा रहा है और कैमरा हिल रहा होगा क्योंकि मैं विकेट कीपिंग कर रहा हूँ इस वक्त और साथ में कैमरा लगाए हुए है। इतना भी हमें कि हम GoPro लगाए हैं। ये अहमद देखो यार, मैं गो दोस्तों, यार ये जगह बहुत अच्छी है। मैं इस जगह के बारे में बहुत ये मेरा छोटा भाई है। सलाम। ये काफ़ी सारी वीडियोस में हमने इसे देखा होगा। एक टाइप से आप लोगों को मैं एक ऐसी चीज़ दिखाने जा रहा हूँ अभी, जिसको देखकर आप लोगों को पता लग जाएगा, या साइंस की बुक में 2 क्लास से लेकर या कभी कभार 1 क्लास में भी बुक में आता है। तो अभी वो चीज़ आपको दिखाता हूँ मैं। हमें इतना नीचे आना पड़ा। उसे उर्दू में मैं आपको बताऊं तो उसे कहते हैं बंजर मिट्टी, या उस पर कभी भी ना प्लांट्स नहीं उग सकते या पौधे वगैरह नहीं उग सकते।
तो वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, तो गाइस जैसा कि अभी आप सभी ने देखा, अभी हम उस पर वॉक कर रहे हैं। वॉक नहीं की जा रही, कहीं से ऊपर है कहीं से नीचे, और क्रैक्स इसमें बहुत सारे हैं। तो इसमें क्रैक्स बहुत सारे हैं, इसमें वॉक नहीं की जा सकती क्योंकि कभी भी पाँव मुड़ जाता है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए यहाँ पर ओ भाई, ये कैमरा पे कैप्चर करने वाली चीज़ है। मैं आपको गाइस अगर आप लोगों को कैमरा फोकस कर रहा हो तो आप लोग गौर से देखें, ये कैसा मकड़ी का जाला है। थोड़ा सा हम दूर रहेंगे क्योंकि ये जगह ऐसी नहीं है कि ये आप ज़मीन चेक करें। ये समंदर के सामने पूरी जगह है और अभी काफ़ी मुश्किलों से वॉक की जा रही है। तो अभी हम लोग थोड़ा इसका जूम हटाते हैं और वापस से ऊपर चलते हैं। और वो जो शेल दिखा था वो ये भी काफ़ी मज़े की चीज़ है, लेकिन वो जो जगह है ना, दूर से देखने में तो लगता है कि सादी रेत है, लेकिन करीब से ये कुछ भी नहीं है, बस ऐसी ज़मीन है और उसमें वॉक भी नहीं की जा सकती। इस जगह की मैं आपको लोकेशन दे देता हूँ। सी व्यू पे आपको पहले एक बहुत पुराना विलेज रेस्टोरेंट आपको पता है था, अब वो रेनोवेशन हो रही है उसकी, तो उसको छोड़ के उससे आगे आप आएंगे, एक पार्क से आएगा, उससे थोड़ा सा आगे आपको ये जगह मिलेगी और ये जगह काफ़ी आगे तक है। तो इमारत जो नए फ्लैट्स बन रहे हैं, तकरीबन बन चुके हैं, सो वहाँ से थोड़ा सा पहले ही एंड हो जाती है ये जगह। मतलब यहाँ पर इतना कोई रश नहीं होता, काफ़ी मज़े की जगह है। अभी ये जगह अंडर कंस्ट्रक्शन है, यहाँ पर सिर्फ एक ही घर बन रहा है। मतलब यहाँ पर और मुझे कुछ नहीं दिख रहा, सिर्फ एक ही घर अंडर कंस्ट्रक्शन है, सिर्फ प्लॉटिंग हुई हुई है और प्लॉट्स भी काफ़ी नीचे हैं, खड्डा बना हुआ है बहुत बड़ा। सो यहाँ पर काफ़ी मज़ेदार सी जगह है। आप लोगों को मैंने लोकेशन बता दी है। इस पॉइंट का मुझे नाम नहीं पता, बस इतना पता है अच्छा वाला सी व्यू सही है। सो यहाँ आप लोग आ सकते हैं। DHA से ये तकरीबन 10 to 15 मिनट्स के फासले पर है, तो यहाँ आप इजीली आ सकते हैं। और गाइस यहाँ पे क्या हुआ था कि आगे मेरी, जैसे कि पता है कि मैं ग्लासेस लगाता हूँ, तो मेरी ग्लासेस टूट गई थी, तो मैंने नई रिपेयर करवाई थी। तो हम वहाँ गए थे, तो वहाँ पे मैं अनफॉर्चुनेटली शूट नहीं कर पाया। तो अब हम यहाँ से वापस घर जा रहे हैं और व्लॉग अब एंड होगा।